चेन्नई से श्रीसन फैक्ट्री के मालिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। इस वक्त का सबसे बड़ा अपडेट आपको बता दें, एसआईटी की गिरफ्त में है आरोपी रंगनाथन गोविंदन। मध्य प्रदेश एसआईटी की टीम ने गिरफ्तार कर लिया है। चेन्नई की अशोकनगर पुलिस की मदद से आरोपी की गिरफ्तारी हुई है। अब आरोपी को ट्रांजिट रिमांड पर लेकर के एसआईटी आने वाली है। और कफ सिरप से अब तक 21 बच्चों की मौत हो चुकी है छिंदवाड़ा में। तो देखिए, इस वक्त का सबसे बड़ा अपडेट आपको बता रहे हैं, चेन्नई से श्रीसन फैक्ट्री के मालिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। एसआईटी की गिरफ्त में है आरोपी रंगनाथन गोविंदन। इसकी फैक्ट्री को सील कर दिया गया था और अब इस मामले में आरोपी को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। हालांकि मध्य प्रदेश एसआईटी की टीम ने ये गिरफ्तारी की है और अब ट्रांजिट रिमांड पर वापस मध्य प्रदेश लेकर आएंगे आरोपी को। चेन्नई की अशोकनगर पुलिस की मदद से ये गिरफ्तारी हुई है। कफ सिरप के मामले में अब तक 21 बच्चों की मौत हो चुकी है। कई बच्चे अभी भी बीमार हैं जिनका नागपुर में इलाज जारी है। तो ऐसे में देखिए, ये जो मौत का आंकड़ा है ये बढ़ता ही चला गया। लेकिन इस मामले में गुनहगार कौन है, ये बड़ा सवाल बना हुआ था। जिस कंपनी से ये कफ सिरप बनी, जिस फैक्ट्री में ये कफ सिरप को बनाया गया, जहां जहरीली कफ सिरप बनी है, उस कंपनी का मालिक अब गिरफ्तार हो चुका है। चेन्नई से श्रीसन फैक्ट्री के मालिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। एसआईटी की गिरफ्त में है आरोपी रंगनाथन गोविंदन, जो कि यहां से फरार हो चुका था, लेकिन अब आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। मध्य प्रदेश एसआईटी की टीम लगातार जांच में जुटी हुई है और चेन्नई पहुंची थी मध्य प्रदेश एसआईटी की टीम और अब यहां चेन्नई की अशोकनगर पुलिस की मदद से आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। आरोपी को ट्रांजिट रिमांड पर लेकर आने वाली है एसआईटी की टीम। बहुत बड़ा मामला है और इस संवेदनशील मामले में 21 बच्चों ने अपनी जान गंवाई है और हर 21 बच्चों का जो परिवार है, हर परिवार मदद की गुहार लगा रहा है। और ऐसे में ये शुरुआत हो चुकी है। देखिए, न्याय मिलने की एक शुरुआत है, पहला कदम है। चेन्नई से श्रीसन फैक्ट्री के मालिक को गिरफ्तार कर लिया गया है। आगे भी कार्रवाई होगी, पूछताछ होगी। कई बड़े सवालों के जो जवाब है वो अब मिलते हुए नजर आएंगे। एसआईटी की गिरफ्त में है आरोपी रंगनाथन गोविंदन, जिसको चेन्नई से अब गिरफ्तार कर लिया गया है। मध्य प्रदेश लेकर आएंगे और आगे की जांच पड़ताल भी अब और तेज हो जाएगी। चेन्नई की अशोकनगर पुलिस की मदद से आरोपी को गिरफ्तार कर लिया गया है। ट्रांजिट रिमांड पर एसआईटी आरोपी को लेकर के आने वाली है। तो अब देखिए क्या क्या और जानकारी मिलती है पुलिस विभाग को, ये आने वाले समय में पता चल जाएगा। और देखिए, एक और बड़ा अपडेट मिल रहा है। सीएम डॉक्टर मोहन यादव आज नागपुर जाने वाले हैं और अस्पताल में जो बच्चे भर्ती हैं उनका हाल जानेंगे। मामले पर सीएम डॉक्टर मोहन यादव ने एक बड़ा बयान भी दिया है। सीएम का कहना है कि इन घटनाओं से मन दुखी होता है, हम सबकी सामूहिक जवाबदारी है। मुख्यमंत्री डॉक्टर मोहन यादव लगातार इस मामले में एक्टिव नजर आ रहे हैं। इससे पहले छिंदवाड़ा गए थे, परिजनों से मुलाकात की थी और इसके बाद एक बार फिर से नागपुर जाने वाले हैं, जहां कई बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने ये जहरीली कफ सिरप पी है और बीमार हैं, उनका इलाज जारी है। तो ऐसे में एक बार फिर से सीएम जाएंगे और जांच पूरी तरह से होगी, इसका आश्वासन देते हुए नजर आएंगे। कोई घटना होती तो मन में भारी दुख होता। मैं भरे मन से भी कह सकता हूँ कि जब ये हम सबको भी लगता है कि कहीं ऐसी कोई चूक होती है, जब कोई घटना के आधार पर हमारे अपने बीच में से हमारे यहाँ से जाते हैं तो बहुत कष्ट होता है। चाहे वो हमारी छिंदवाड़ा की बात हो, मैं उस पूरी घटना में आज भी हमने अपने मंत्री जी को कल माननीय स्वास्थ्य मंत्री जी नागपुर भी जहाँ भर्ती थे बच्चे वहाँ भी गए और जो जहाँ मैं गया था उसके अलावा भी कई स्थानों पर वो भी गए हैं। और कुल मिलाकर के ये हमारे सबकी सामूहिक जवाबदारी है। मैं अपने पक्ष के लोगों से भी और प्रतिपक्ष के लोगों से भी कहना चाहता हूँ कि चुनाव तो 5 साल बाद आता है, लेकिन चुनाव के बीच में हमारी परस्पर समझ भी बढ़ी रहे, सहानुभूति भी रहे। अधिक जानकारी के साथ हमारे सहयोगी नीतेश गर्ग जुड़ रहे हैं, जो कि मौके पर मौजूद हैं और एक एक पल पल की अपडेट हम तक पहुंचा रहे हैं। सीधा नीतेश का रुख करेंगे। नीतेश, देखिए, गिरफ्तारी हो चुकी है। जो मुख्य आरोपी बताया जा रहा है फैक्ट्री का मालिक, उसे गिरफ्तार कर लिया गया, लेकिन इसके बाद चेन्नई पुलिस, मध्य प्रदेश की एसआईटी टीम और स्वास्थ्य विभाग आगे क्या एक्शन लेने वाला है? जी बिल्कुल, देखिए अंशिका, गिरफ्तार कर लिया गया है और सबसे बड़ी बात यह है कि जो सामने वाला शख्स है उससे तमाम चीज़ें पूछी जा रही हैं कि आखिर जहरीला केमिकल क्यों मिलाया गया, कैसे मिलाया गया, क्या कुछ हुआ है। उससे कॉपरेट करने के लिए कहा जा रहा है। आधिकारिक तौर पर गिरफ्तार कर लिया गया है, ये मैं अब कह सकता हूँ अंशिका। तो ये बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी खबर है कि आधिकारिक तौर पर उसे गिरफ्तार कर लिया गया, यानी उसको मध्य प्रदेश लाना तय है।
चूंकि उसकी उम्र 75 साल है, इसलिए जो है तमाम चीज़ें अब देखना है कि ट्रांजिट रिमांड लेते समय किस तरीके से पुलिस के द्वारा रखा जाता है, ये सब कुछ देखने वाली बात होगी। कागजी कार्रवाई, गिरफ्तारी और ट्रांजिट रिमांड लेने के संदर्भ में जो है पुलिस बढ़ गई है। और एक और जानकारी है कि फैक्ट्री में जो है उसे लाया जा सकता है, क्योंकि ड्रगिस्ट और सारे केमिस्ट जो है एसआईटी में आए हुए हैं ताकि एविडेंस कलेक्शन का काम हो सके। तमाम चीज़ें जो तमिलनाडु सरकार की रिपोर्ट थी, उस रिपोर्ट के संदर्भ में जितने भी जहरीले खतरनाक केमिकल मिले थे, क्या कुछ था, जो लॉट मध्य प्रदेश के छिंदवाड़ा भेजा गया था जिसको पीकर इतने सारे बच्चों की जान गई है, वो लॉट कहाँ पर बनाया गया था, क्या चीज़ें थी, उस सैंपल को खुद से ले जा सके और वहाँ पर रिप्रेजेंट कर सके, अपनी मध्य प्रदेश की लैब में उसकी टेस्टिंग हो सके, उस रॉ सैंपल की, रॉ मटेरियल की उसको फाइंड करने की कोशिश की जाएगी। तो ये सारी चीज़ें चल रही हैं। तड़के सुबह करीब देखिए रात तक विस्तार न्यूज़ ने तमाम जानकारी साझा कर दी थी। 3 से 4 बजे के लगभग जो है ये पूरा खंगाला इन्होंने, और जो है तब जाकर इनको ये सफलता मिली है। तो अपने आप में बड़ी सफलता। और कुछ ही देर बाद विस्तार न्यूज़ तस्वीरें भी साझा करने जा रहा है अपने दर्शकों से। पहली तस्वीर आरोपी की कि आरोपी कैसा है, क्या है, उसकी जानकारी भी हमारे पास आ गई है अंशिका। तो अपने आप में ये पुलिस के लिए बहुत बड़ी सफलता है और पुलिस कहीं ना कहीं अब जो है आगे की अपनी कार्रवाई के लिए बढ़ गई है अंशिका। बिल्कुल नीतेश, और देखिए जो बाकी इस कंपनी के डायरेक्टर्स हैं, कर्मचारी हैं और भी जो लोग जिनके जरिए ये पूरी ड्रग सप्लाई चेन ने काम किया, क्या उनके ऊपर भी कोई एक्शन लेने की तैयारी है? देखिए एक केमिस्ट का भी नाम है एम महेश्वरी, जिसको जो वो भी संदिग्ध है। तो हो सकता है ये मालिक के बाद जो है एक और भी गिरफ्तारी हो सकती संभावित है। अभी कुछ भी कहना स्पष्ट नहीं है क्योंकि उसका क्या लोकेशन है। हालांकि साइबर की टीम तो पूरी कोशिश कर रही है इससे पूछताछ करने के बाद किसने वो कंपोजिशन मिक्स किया था, जो इसका ड्रगिस्ट था, जो जिसने केमिस्ट था, वो कहाँ पर है, उसकी भी पड़ताल जारी है। मध्य प्रदेश की पुलिस के द्वारा उसकी भी पड़ताल की जा रही है, उसको अभी पता लगाया जा रहा है और हो सकता है अगर वो मिल जाएगा तो उसकी भी गिरफ्तारी जो है कहीं ना कहीं संभव होती दिखाई दे रही है। और पुलिस बेशक करेगी ताकि तमाम तरीके से पूछताछ की जा सके, चीज़ों को जो है स्पष्ट किया जा सके और सारी चीज़ों को जो दोषी हैं उनको न्याय के कटघरे तक पहुंचाया जा सके, ये दुरुस्त किया जाएगा। क्योंकि मामला हीनियस है, जो कंपोजिशन पाया गया है वो बिल्कुल वायलेट करता है सारे रूल्स एंड रेगुलेशन को, ड्रग्स एक्ट 1940 को, जो कि बहुत कठोर क्लॉजेज हैं। 10 साल आजीवन कारावास तक की सजा है, इसके साथ ही 10 लाख रुपए का जुर्माना है। तो बेशक और गिरफ्तारियों की कोशिश की जा रही है एसआईटी के द्वारा। लगातार एसआईटी, हमने बताया था कि लगातार किस तरीके से टीमों में डिवाइड होकर जो है ये लगातार एसआईटी काम कर रही है। ऐसी जानकारी है कि जरूरत पड़ने पर पांडिचेरी की तरफ भी मूव हो सकती। तो ये सारी चीजें चल रही हैं और एसआईटी लगातार अपनी जो है कार्रवाई में जुटी हुई है। बिल्कुल नीतेश, देखिए एसआईटी एक बड़ी कार्रवाई कर रही है और हमने देखा किस तरह से सीधे आधिकारिक तौर पर अब गिरफ्तारी भी हो चुकी है फैक्ट्री के मालिक की। नीतेश, एक एक अपडेट और विस्तार से तमाम जानकारियां देने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।